क्या लड़ जाओगे इधर दूर तक लेके आओ। बैक गियर लगाओ, बैक गियर। बैक करो हाँ टूटा तो नहीं कुछ? हाँ हाँ। बैक करो। जब यहाँ से लेके आओगे तब जा पाएगी। बस ठीक, बस मुड़ जाएगी। निकल लेना वहाँ। घूम जाए यहाँ पर ठीक। अब यहाँ तक ले आना। ऐसे चला दो। बढ़ाओ स्पीड, बढ़ा दो। स्पीड है कैसे होगा? हाँ मोड़ ज़्यादा है, बहुत है ना। हाँ ज़्यादा बैटरी फुल है यार। बैटरी में ज़्यादा छोटा चक्कर लगा, चक्कर बड़ा हो तो तेज चले और छोटा चक्कर लगे तो तेज। आने का चाहिए पूरा मैदान, रोड चाहिए। हाँ रोड अच्छी रोड डामर के। हाँ चल जाइए रोड पर, बढ़िया है। रोड चलिए अच्छी जगह। सीधा सीधा हैंडल हो जाए, सीधा। चलो अरे चलो। फिर से मैं टायर जल्दी करा दूँ। टायर जल्दी करिए। जल्दी दिक्कत है और तेज में चल पे एक भैया तो फ्री है। छोटा वाला भैया का चाहिए। सीधा मैं यहाँ छोटे भैया फ्री हो जाते हैं। ना पा सीधा मैं छोटे भैया फ्री हो जाते हैं। हो ही नहीं फिर भैया घुमाइए जिधर घूमिए उधर के लगी। हाँ और सीधा मैं दो कौन आ रहा है फोन?